हेलो गाइस। तो मेरे पास ये ऑलरेडी एक कीबोर्ड था, बट मैंने एक नया कीबोर्ड ऑर्डर किया है क्योंकि मेरे को वो आवाज़ करने वाला कीबोर्ड बहुत ही अच्छा लगता था एंड थोड़े अकाउंट में पैसे भी थे, तो आई जस्ट ऑर्डर इट। तो इस कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग वीडियो आज करते हैं। तो ये है वो नया कीबोर्ड जो मुझे कल डिलीवर हुआ अमेज़ोन से। तो ये गेमिंग कीबोर्ड है विच इज़ मैकेनिकल, तो आई थॉट एक बार ट्राई कर लूँ। ये भी कीबोर्ड है मेरे पास जो आई क्लेवर का है और ये बहुत ही अच्छे से चलता है। इट इज़ वर्किंग टोटली फाइन विच इज़ ब्लूटूथ कीबोर्ड एंड वंस आई चार्ज दिस कीबोर्ड फुल विच विल टेक अराउंड 30 मिनट्स, देन ये कीबोर्ड 20 से 25 दिन चल जाता है। और इसमें भी 3 ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्शन है। बट लेट्स अनबॉक्स न्यू वन विच आर ऑर्डर न्यूली। तो इस अनबॉक्सिंग का वीडियो स्टार्ट करते हैं। नॉट सर, ये मेरा पहला अनबॉक्सिंग वीडियो विद वॉइस है। तो ये है अपना नया कीबोर्ड। ये है रोनिन का ईवोफॉक्स का रोनिन टीकेल वाइट कलर में। ये मुझे अराउंड 3200 में मिला। इसमें भी ट्राई मोड कनेक्टिविटी है, ब्लूटूथ प्लस केबल प्लस क्या बोलते हैं उसका, नॉट श्योर, वो यूएसबी टाइप जो लगा के हम यूज़ करते हैं। तो मैं इसको तो ये है ईवोफॉक्स प्ले विथ पावर ब्रांडिंग विथ सम 4 लाइन्स ऑफ डिस्क्रिप्शन, आप पढ़ लीजिएगा। ये है रोनिन का अगेन, पता नहीं क्या है, चैलेंज कुछ है इसके पीछे। 10% ऑफ ऑलवेज, अर्ली बर्ड ऑफर्स। ये है वेलकम टू द एमटेक रिवॉर्ड्स प्रोग्राम, रजिस्टर्ड योर वारंटी का एक स्कैनर। और ये है मैनुअल जो कि हम कभी नहीं पढ़ते, बट मैं पढ़ूँगा बट बाद में। ये है अपना कीबोर्ड विच इज़ बिट हैवी, तो करते हैं। दिस इज हाउ इट लुक्स गाइस। बहुत ही अच्छा दिख रहा है, हेवी है, प्रीमियम बटन है, ऑन ऑफ है बट नॉट श्योर, चल रहा है। चार्जिंग पोर्ट एज वेल एज कनेक्टिविटी पोर्ट। इसमें 2 स्टैंड्स आते हैं, एक और ये छोटा वाला, ये बड़ा, सेम गोज हियर। तो ये है अपना कीबोर्ड। इसके कीज का साउंड है, ये स्लाइडर है जो कि वॉल्यूम अप डाउन का है, ये ऑन ऑफ का बटन है। आई जस्ट टर्न ऑफ द लाइट। तो ये है कीबोर्ड, दिस इज हाउ इट लुक्स। I'll just quickly turn off the light. Display, put this in translate, and then this here. This is how it looks. You can change the lighting by just pressing this color one and this one. I don't know. Hello.